Yeah.
ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਜੈ ਯਿਸੂ ਦੀ ਜੈ ਯਿਸੂ ਜੀ। ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਮੈਂ ਪ੍ਰਭੂ ਯਿਸੂ ਦਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦਾ। ਮੈਂ ਸ਼ਰਾਬ ਵੀ ਬਹੁਤ ਪੀਂਦਾ ਸੀ, ਮੈਂ ਤਾਂ ਸਰਕਾਰੀ ਨੌਕਰੀ ਕਰਦਾ ਸੀ ਫਾਦਰ ਜੀ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਦੱਸਿਆ ਕੱਲ੍ਹ, ਹੁਣ ਨੂੰ ਤਾਂ ਸਟਾਰ ਵੀ ਲੱਗ ਜਾਣੇ, ਪਰ ਖਦਾਵਲ ਆਉਣਾ ਸੀ। ਅੱਜ ਤੋਂ 89 'ਚ ਮੈਂ ਭਰਤੀ ਹੋਇਆ, 94 ਛੱਡ ਤਾਂ ਮੈਂ ਸ਼ਰਾਬ ਪੀਂਦਾ ਸੀ, ਬੀੜੀ ਪੀਂਦਾ ਸੀ, ਸਿਗਰਟ ਪੀਂਦਾ ਸੀ, ਸਭ ਕੁਛ ਪੀਂਦਾ ਸੀ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕਿਸਮਤ ਜੀ ਥੋੜ੍ਹੀ ਸੀ, ਮੈਂ ਆ ਗਿਆ, ਆ ਕੇ ਹੁਣ 9-10 ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ, ਸ਼ਰਾਬ ਵੀ ਬਹੁਤ ਪੀਂਦਾ ਸੀ ਮੈਂ, ਹੁਣ 9-10 ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਮੈਂ ਪ੍ਰਭੂ ਦੇ ਨਾਲ ਜੁੜਿਆ ਹਾਂ ਫਾਦਰ ਜੀ। ਹੁਣ ਮੈਂ ਕੋਈ ਨਸ਼ਾ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ, ਕੋਈ ਬੀੜੀ ਨਹੀਂ ਪੀਂਦਾ, ਕੋਈ ਸਿਗਰਟ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ, ਕੋਈ ਜਰਦਾ ਨਹੀਂ ਖਾਂਦਾ। ਹੁਣ ਤਾਂ ਮੈਂ ਪ੍ਰਭੂ ਦਾ ਲੜ, ਪ੍ਰਭੂ ਦਾ ਬਚਨ, ਪ੍ਰਭੂ ਲਈ ਜੀਣਾ ਅਤੇ ਪ੍ਰਭੂ ਲਈ ਮਰਨਾ। ਹਲੇਲੂਇਆ ਹਲੇਲੂਇਆ, ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਸੁਣਨਾ, ਖੜੇ ਰਹੋ ਤੇ। ਹਲੇਲੂਇਆ ਹਲੇਲੂਇਆ। ਸ਼ਰਾਬ ਪੀਣ ਦੇ ਕਰਕੇ ਇਹਨੇ ਦੱਸਿਆ ਹੁਣ ਸਟਾਰ ਲੱਗਣਾ ਸੀ, ਪਰ ਇਹਦੀ ਨੌਕਰੀ ਵੀ ਨਿਕਲ ਗਿਆ। ਦੇਖੋ, ਸ਼ਰਾਬ ਨਸ਼ੇ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਤੁਰਨ ਦੇ ਕਰਕੇ ਨੌਕਰੀ ਨਿਕਲ ਗਿਆ, ਪਰ ਫਿਰ ਵੀ ਉਹ ਖੁਦਾ ਦੇ ਉੱਤੇ ਭਰੋਸਾ ਕਰਕੇ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਵੱਲ ਤੁਰਨਾ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਿਆ। ਹਲੇਲੂਇਆ ਹਲੇਲੂਇਆ। ਹੁਣ ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਨੂੰ ਕੋਈ ਸਰਕਾਰੀ ਨੌਕਰੀ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਪ੍ਰਾਈਵੇਟ ਜੋਬ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੁਣ, ਫਿਰ ਵੀ ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਂ ਖੁਸ਼ ਹੈ, ਕਿਉਂ? ਮੈਂ ਖੁਦਾ ਦੇ ਨਾਲ ਜੁੜਿਆ। ਤੁਹਾਡੇ ਹੱਥ ਮੈਂ ਕੀ ਹੋ ਗਿਆ ਸੀ? ਇਹ ਮੇਰੇ 10 ਕੁ ਦਿਨ ਪਹਿਲਾਂ ਲੱਕੜੀ ਪਾੜ ਰਿਹਾ ਸੀ, ਜਦੋਂ ਛੈਣੀ ਦੇ ਨਾਲ ਮੈਂ ਲੱਕੜੀ ਪਾੜ ਰਿਹਾ ਸੀ, ਛੈਣੀ ਦੇ ਮੋਹਰਲੇ ਪਾਸੇ ਮੈਂ ਥੋੜ੍ਹੀ ਮਾਰਨ ਲੱਗ ਪਿਆ, ਥੋੜ੍ਹੀ ਦੇ ਥੋੜ੍ਹੀ ਦਾ ਕਿਣਕਾ ਜਾਣੀ ਕਿ ਨਾੜੀ 'ਚ ਖੁੱਭ ਗਿਆ, ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿੱਦਾਂ ਕਿੱਦਾਂ, ਇੱਕਦਮ ਹੀ ਤਤੀਰੀ ਪਈ ਖੂਨ ਦੀ, ਅਤੇ ਮੇਰੀ ਮਿਸੀ ਸਾਹਮਣੇ ਖੜੀ ਆ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇੱਦਾਂ ਦੱਬ ਲਿਆ, ਦੱਬ ਕੇ ਤਾਂ ਖੂਨ ਨਾਲ ਹੀ, ਪ੍ਰਭੂ ਦੀ ਦਇਆ ਦੇ ਨਾਲ ਖੂਨ ਨਾਲ ਹੀ ਬੰਦ ਹੋ ਗਿਆ। ਹਲੇਲੂਇਆ। ਖੁਦਾ ਨੇ ਇਸ ਪਰਿਵਾਰ ਨੂੰ ਛੂਹਿਆ ਹੈ, ਖੁਦਾ ਨੇ ਇਸ ਪਰਿਵਾਰ ਨੂੰ ਛੂਹਿਆ ਹੈ, ਇਸ ਪਿੰਡ ਨੂੰ ਵੀ ਉਹ ਜੇ ਖੁਦਾ ਨੇ ਛੂਹਿਆ। ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਚਲਣ ਫਿਰਨ ਦੀ ਬੜੀ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ ਸੀ, ਉਹ ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ ਦੱਸਣਗੇ। ਪਰ ਅੱਜ ਦੇਖੋ ਮੱਤੀ ਦੇ ਅੰਜੀਲ, ਮੱਤੀ ਦੇ ਅੰਜੀਲ ਭਜਨ ਖੋਲ ਦਿਓ, ਇਹਦੇ 6:33 ਇੱਥੋਂ ਅਸੀਂ ਪ੍ਰਭੂ ਦਾ ਵਚਨ ਬਣਾ। ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋ ਜਿਹੜਾ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਨਾਲ ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਪਾਉਣ ਦਾ ਗੇਟ ਨੰਗਣ ਵਾਲਿਆਂ ਦਾ, ਦੇਖੋ ਗਿਲਟੀਆਂ ਗਾਇਬ ਹੋ ਜਾਂਦੀਆਂ। ਨਾਲ ਹੀ ਪੁਰਾਣਾ ਸਮਾਂ ਵਿੱਚ ਮੈਨੂੰ ਇਹਨੇ ਦੱਸਿਆ ਸੀ, ਜਦੋਂ ਦਾਇਰੀਵਾਲ ਕਨਵੈਨਸ਼ਨ ਸੀ, ਜਿੱਥੇ ਕਿਤੇ ਵੀ ਮੇਰਾ ਕਨਵੈਨਸ਼ਨ ਉੱਥੇ ਆ ਕੇ ਰਹਿੰਦਾ, ਕਹਿੰਦਾ ਉੱਥੇ ਹੀ ਰਹਿੰਦਾ ਸੀ, ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਂ ਗਰਾਊਂਡ ਵਿੱਚ ਰਹਿੰਦਾ ਸੀ, ਨਾਲ ਚਰਚ ਵਿੱਚ ਪੂਰਾ ਸਮਾਂ 3 ਦਿਨ ਉੱਤੇ ਰਹਿ ਕੇ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਕਰਕੇ ਆ ਗਿਆ। ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਮੈਨੂੰ ਕੱਲ੍ਹ ਬੋਲ ਰਿਹਾ ਸੀ। ਹਾਲੇਲੂਇਆ ਹਾਲੇਲੂਇਆ। ਮੈਂ ਇਸ ਲਈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਿਆ, ਜਿਸ ਇਨਸਾਨ ਨੂੰ ਪਰਮੇਸ਼ੁਰ ਆਪਣੇ ਵੱਲ ਖਿੱਚਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰੇਗਾ, ਖੁਦਾ ਉਹਨੂੰ ਨਹੀਂ ਛੋੜਦਾ ਹੈ। ਤੋ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਅੱਜ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਕਰੋ, ਯਿਸੂ ਮੈਨੂੰ ਵੀ, ਯਿਸੂ ਤੂੰ ਆਪਣੇ ਵੱਲ ਖਿੱਚ ਲਓ। ਦੁਨੀਆ ਵੀ ਚੀਜ਼ ਅਮਲ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਦੁਨੀਆ ਵੀ ਗੱਲਾਂ ਅਮਲ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਸ਼ਰਾਬ ਨਸ਼ੇ ਗਲਤ ਚੀਜ਼ ਅਮਲ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਦੇ ਲਗਨ ਵਿੱਚ ਰਹੋ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਇੱਥੇ ਸਵੇਰ ਤੋਂ ਸ਼ਾਮ ਤੱਕ ਆਰਾਧਨਾ ਚੱਲ ਰਹੇ, ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਸੋਚ ਲਓ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਸਮਾਂ, 1-2 ਘੰਟਾ ਰੋਜ਼ਾ ਦਾ ਸਮਾਂ ਆ ਕੇ ਬੈਠ ਕੇ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਕਰਕੇ ਜਾਓ, ਪ੍ਰਭੂ ਯਿਸੂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਲੈਸ ਕਰਨਾ ਹੈ। ਹਾਲੇਲੂਇਆ ਹਾਲੇਲੂਇਆ। ਨਾਲ ਹਰ ਸ਼ੁੱਕਰਵਾਰ ਆ ਕੇ ਤੋਂ ਸ਼ਾਮ ਨੂੰ 3 ਵਜੇ ਆਰਾਧਨਾ ਹੈ, ਸ਼ਾਮ ਨੂੰ 3 ਵਜੇ ਆਰਾਧਨਾ, ਨਾਲ ਸਲੀਬ ਦੇ ਰਾਗ ਦੀ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਹੈ। ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੇ ਇਸ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਵਿੱਚ ਹਿੱਸਾ ਲੈਣਾ। ਹਾਲੇਲੂਇਆ ਹਾਲੇਲੂਇਆ। ਮੱਤੀ ਦੇ ਅੰਜੀਲ ਉਹਦੀ 6:33 ਇਹ ਤੋਂ ਅਸੀਂ ਪ੍ਰਭੂ ਦਾ ਵਚਨ ਪੜ੍ਹਨਾ। ਵਚਨ ਪੜ੍ਹੋ ਸਿਸਟਰ ਜੀ। ਇਸ ਲਈ ਤੁਸੀਂ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਦੇ ਰਾਜ ਅਤੇ ਉਸ ਦੀ ਇੱਛਾ ਨੂੰ ਖੋਜੋ। ਹਾਲੇਲੂਇਆ ਹਾਲੇਲੂਇਆ। ਵਚਨ ਕੀ ਕਹਿੰਦਾ? ਸਾਰੇ ਉੱਚੀ ਪੜ੍ਹੋ, ਸਾਰੇ ਨਾਲ ਪੜ੍ਹੋ, ਸਿਸਟਰ ਪੜ੍ਹੋ। ਇਸ ਲਈ ਤੁਸੀਂ ਸੱਤ ਨਾਲ ਪੜ੍ਹੋ। ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਦੇ ਰਾਜ ਅਤੇ ਉਸ ਦੀ ਇੱਛਾ ਨੂੰ ਖੋਜੋ। ਠੀਕ ਹੈ, ਮੇਰੇ ਪਿੱਛੇ ਬੋਲੋ। ਇਸ ਲਈ ਤੁਸੀਂ, ਇਸ ਲਈ ਤੁਸੀਂ, ਉੱਚੀ ਬੋਲੋ। ਇਸ ਲਈ ਤੁਸੀਂ, ਇਸ ਲਈ ਤੁਸੀਂ, ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ, ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਦਾ ਰਾਜ, ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਦਾ ਰਾਜ ਅਤੇ ਉਸ ਦੀ ਇੱਛਾ ਨੂੰ, ਅਤੇ ਉਸ ਦੀ ਇੱਛਾ ਨੂੰ ਖੋਜੋ ਖੋਜੋ। ਹਾਲੇਲੂਇਆ ਹਾਲੇਲੂਇਆ। ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਪ੍ਰਭੂ ਦਾ ਵਚਨ ਕੀ ਹੈ? ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਕੀ ਹੈ? ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਹੀ ਕੰਮ ਕਰਨਾ ਹੈ, ਖੁਦਾ ਦੀ ਕੀ ਕਰਨਾ? ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਦਾ ਰਾਜ ਨੂੰ ਖੋਜਣਾ। ਕਿਤੇ ਖੁਦਾ ਦਾ ਰਾਜ, ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪ੍ਰਭੂ ਦਾ ਰਾਜ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮੇਰੇ ਘਰ ਵਿੱਚ ਆ ਸਕਦਾ? ਆਪਾਂ ਸੋਚਣਾ ਕੀ ਕਰਨ ਦਾ ਕਰਕੇ ਮੇਰੇ ਘਰ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰਭੂ ਦਾ ਰਾਜ ਆਉਣਾ। ਯਾਨੀ ਯਿਸੂ
जो मैं की करना है यीशु मेरा घर विच राज करने के लिए यीशु ने उत्तर भी दिता है। उत्तर यही है, पहली गल संत बोलियोस कहते हैं प्रभु का राज खाण पीण नहीं है, ये याद रखना। असी सोचते कुछ लंगर खिलाया सब कुछ हो गया, परमेश्वर का राज खाण पीण नहीं है। संगो अगे की लिखा पवित्रता शांति प्यार एकता विच, इहदा मतलब की है परिवार के सारे जीव एक पवित्र जीवन गुजारना जरूरी है, पहली गल। दूसरी गल किया किया प्यार विच, हस्बैंड ना वाइफ चलन प्यार विच रहना, कोई गुस्सा ईर्गा विच नहीं रहा। तीसरी की है शांति विच रहना है, बस यही है। प्रभु का राज उत्ते हैं जिते प्रभु दे राज दे कान पीण विच नहीं है। संगो हूं पवित्रता सोच पवित्र होना, तुसी आप सोच लो। इसलिए मैं कहता किसी की चुगली ना करो, गलत सोच पवित्र होना, अपना सोच नू पवित्र करो, अपना मन नू पवित्र करो, अपने दिल नू पवित्र करो। हालेलुया हालेलुया। सो वचन कहता है, इसलिए वचन की कहता सब तो पहला प्रभु का राज। अज ये रोजा का समा तुसी सारे सोचना एक पवित्र जीवन गुजारना, वारी वारी इतराम करना, पास सिरा तैयार करना, नाल सवेरे शाम प्रार्थना करना, हर समा यीशु यीशु बोल के तुरना है। हालेलुया हालेलुया। यीशु दा नाम जपते हुए अपा तुरना है। अगे वचन में जी ले गया जो प्रबल है प्रभु दा राज ते उसकी इच्छा नु खोजना। हालेलुया हालेलुया। पहली गल उदे राज नु ढूंढना, ता मैं तुहानू दस्सिया खाण पीण विच नहीं है। संगोम पवित्रता शांति आनंद विच है। अगे की लिखा है उसकी इच्छा नु खोजना। हालेलुया हालेलुया। इहदा मतलब की इच्छा मतलब मेरी जिंदगी विच प्रभु की इच्छा की है, प्रभु की मर्जी की है, मैं की करना है। द विल ऑफ जीसस फॉर माई लाइफ, परमेश्वर की इच्छा की है मेरी जिंदगी वास्ते, मैं की काम करना है। हालेलुया हालेलुया। तुसी अपनी मर्जी ना तुरो, इसलिए असी कहते मैं ये काम करना वो काम करना, प्रभु कहते तुसी अपनी मर्जी नहीं करना, खुदा नू आको प्रभु जी मैं की काम करना है, मैं की करना है, किदा मैं बैठना उठना किते जाना, खुदा नू तुसी हर समा आकना शुरू करो। हालेलुया हालेलुया। तां जो वचन कहता है परमेश्वर तुहानू सारी चीजां देना, इहदा मतलब की है जदों मैं प्रभु दा राज नू खोजना उहदी इच्छा दे अनुसार जीना शुरू करेगा, वो मेरा मन दी इच्छा पूरा करेगा, तुहाडा मन दी इच्छा पूरा करेगा। जेकर मान लो मैं सोचदा मेरा मेरी बेटी नू मैं बाहर भेजना, पर ये मेरी इच्छा है, मैं ये नहीं सोचना, ओके मेरे मन में एक इच्छा है, पर ये इच्छा नू लेके मैं नहीं तुरना, मैं देखना यीशु तुहाडा राज मेरे घर विच आ अते तेरी मर्जी की है। जदों मैं प्रभु दा राज अते उदी मर्जी नू खोजना शुरू करेगा, वचन की कहता है तुहाडा मन दी इच्छा कुदा पूरा करना है, तां वचन कहता इहदा मतलब जदों तुसी कुदा दा वचन उत्ते चलना उदी मर्जी दे उत्ते चलना, मेरी जिहड़ी मन दी इच्छा है मेरी बेटी नू बाहर भेजना है, वह इच्छा कुदा पे पूरा करना है, यही है वचन। अज तां वचन ध्यान नाल सुन, इसलिए तुसी सब तो मगला ध्यान नाल सुनो प्रभु दा राज अति उसकी इच्छा नू खोजना, तां ये सब चीजा दिखिया नहीं, सारी चीजा इहदा मतलब तुहाडी मन दी इच्छा है, घर बनाउण दी इच्छा है, नौकरी दी इच्छा है, सारी चीजा परमेश्वर आप ही तुहानू देना है। हालेलुया हालेलुया। खुदा तुहानू उठाउणा जदों तुसी प्रभु दी मर्जी दे अनुसार जीना शुरू करेगा, जदों असी खुदा दी इच्छा दे मर्जी दा मुताबिक जदों असी तुरना शुरू करेगा परमेश्वर सानू सारी चीजां नू देणा। इसलिए संधि योगनां दी अंजील उहदे 3:16 इत्थों असी प्रभु दा वचन पढ़ना। सो रोजा दा समा विच लगातार प्रभु दी मर्जी प्रभु दी इच्छा नू खोजना है। संधि योगनां दी अंजील उहदे 3:16 इत्थों बाइबल खोल दो बच्चो, क्योंकि परमेश्वर ने संसार नाल इन्ना प्यार कीता। हालेलुया हालेलुया। खुदा ने तुहानू इन्ना प्यार कीता तां परमेश्वर तुहानू चंगाई देना, तां खुदा तुहाडियां समस्या नू दूर करना,
खुदा तुहानू आशीष देना बरकत देना पूरा विश्वास अज यीशु ते रिक के तुरना शुरू कर। वचन कहता है परमेश्वर ने संसार नाल इन्ना प्यार किया कि उसने अपने इकलौते पुत्र दे दिता ता जो वो सारे जड़ा उस उत्ते विश्वास करें नाश ना हो संगो अनंत जीवन प्राप्त करें। इसका मतलब कि जड़ा यीशु ते विश्वास करेगा उस नाश नहीं होना, उसकी बीमारी खत्म हो जाएगी, उसके मन की इच्छा खुदा ने पूरा करना है और किसी ने नहीं है। सो रोज सवेरे उठ के पूछना यीशु थोड़ी मर्जी की है आज मेरी जिंदगी वास्ते। हालेलुया हालेलुया। जदों असी उसकी मर्जी का मुताबिक जीना शुरू करेगा उसकी मर्जी का मुताबिक तुरना शुरू करेगा। वचन की कहता है मैं थोड़ी दिल की इच्छा ने पूरा करेगा। तुसी आप देख लो खुदा ने अब्राहम ने किया गया उत्पत्ति ग्रंथ उसकी 12:1 तो परमेश्वर ने अब्राहम ने किया गया। अब्राहम कभी अपनी मर्जी के मुताबिक नहीं चलता सी। संगो परमेश्वर ने किया गया अब्राहम वचन पढ़ो सिस्टर जी। प्रभु ने अब्राहम ने कहा तू अपने देश संबंधियां देखो इतनी मेहनत करके बनाए हुए सारी चीजा छोड़ने के लिए खुदा ने आ किया। तुसी भी आज सोच लो खुदा तुहानु आके दे सब कुछ छोड़ दो सब कुछ छड़ के मेरे पीछे आ। कई लोग तैयार नहीं है। असी कहते मेरी नौकरी है, असी कहते मेरा शॉप है, असी कहते मेरा बच्चा। वचन कहता है अब्राहम इन्नी मेहनत करके सारी चीज बनाया, खुदा ने अब्राहम ने कहा तू अपना देश संबंधिया ते पिता दे घर नू चढ़ना पड़ेगा। हालेलुया हालेलुया। सब कुछ छोड़ेगा इसका मतलब पता कि शराब छोड़ना पड़ेगा, नशा छोड़ना पड़ेगा, गंदी आदतों को छोड़ना पड़ेगा, फिल्म गलत फिल्म देखना छोड़ना पड़ेगा, गलत फोटो देखना देखने की आदत को छोड़ना पड़ेगा, सब दुनिया भी चीज़ों को छोड़ेगा। वचन की कहता है छोड़ना कल्ले नहीं है, मैं उस धरती वल जाना पड़ेगा। इसका मतलब की है परमेश्वर वल जाना पड़ेगा। हालेलुया हालेलुया। असी छोड़ के बैठे हाँ फिर दोबारा करता है, साड़ी आदत है असी शराब छोड़ के बैठे फिर दोबारा शराब पीता है, गलत पिक्चर देखना छोड़ के बैठे फिर भी उदे वल ध्यान जा रहे, क्यों? बंदा पूरी तरह नहीं चढ़े। वचन कहता है सब कुछ छोड़ना पड़ेगा, छोड़ना कल्ले नहीं तुसी खुदा वल तुरना भी पड़ेगा। इहदा मतलब की है छोड़ना कल्ले नहीं प्रार्थना लगातार करना है, नशा छोड़ना कल्ले नहीं, शराब छोड़ना कल्ले नहीं, तुसी प्रार्थना भी करते ही रहना। ये याद रखना सिर संडे आउन दा करके नहीं है, प्रार्थना लगातार करना शुरू कर, गुस्सा नू छोड़ दो, प्रार्थना लगातार कर। सवेरे बाइबल पढ़ना, सवेरे एक घंटा प्रार्थना करना, शाम नू बाइबल पढ़ना, जदों प्रार्थना दे लगन विच जदों अगे वचन की कहता है इसलिए खुदा ने कहा मैं तेरे तो एक बड़ी कोंब इहदा मतलब यही है जो तुसी मेरी मेरे कहने दे उत्ते तुरेगा मैं तुहानू एक अमीर इंसान यानी मैं तुहानू उठावना है सारियां दे विचार मैं उठावना तुहानू। हालेलुया हालेलुया। ठीक है परमेश्वर ने आख्या मैं तुहानू उठावना, ये अजकल दी गल नहीं। तुसी कहंदे फार जी मैं मगीने चढ़ के बैठा अज तक मैं उठाया नहीं। वचन कहता है खुदा अपने समा दा मुताबिक तुहानू उठाएगा। अगे वचन में जी लिखा मैं तेनू आशीष देवांगा, मैं तुहानू आशीष देना इहदा मतलब मैं तुहानू बरकत देना है, तेरे घर में मैं बरकत देना इहदा मतलब तुहाडे घर विच कोई बीमारी नहीं आएगी। हालेलुया हालेलुया। परेशानी दूर हो जाएगी, दुठा दुमा दूर हो जाएगी, असी प्रभु दे नाल जुड़े रहना बचियो, खुदा दे नाल सारियां फालतू गल्लां नहीं छोड़ दो, दिल विच नफरत ईरका गुस्सा ना रखो, प्रार्थना दे लिखण नाल खुदा दे नाल जुड़ियो। वचन की कहते यीशु नू जदो सूली ते चढ़ाया जो पैणा भरावा यीशु नू सूली ते चढ़ाए सी, यीशु अपने दिल विच गुस्सा ईरका नफरत नहीं रखिया। यीशु ने की आख्या ये नहीं जानते की करते इन्हां नू माफ करो। सुन लिया सारे अपने पड़ोसी नू गुआंढिया नू रिश्तेदार जो भी तुहाडा दिल दुखाउंदा है उन्हां दे लई तुसी भी प्रार्थना करना। खुदा
ये जना जो मैनू दुखी करता है, मेरा बरकलाव करता है, ये नहीं जानते की करते, इन्हों माफ करो। हालेलुया हालेलुया। ध्यान ना सुनो, जो यीशु मसीह ने सलीब उत्ते जो टंगिया को यीशु सलीब तो माफी मंगिया, वचन की कहता है, उस वक्त तो स्वर्ग खुल गया, खुदा बाप आप आ गया, अते यीशु ने क्या किया, मेरी आत्मा नु स्वीकार कर। हालेलुया हालेलुया। स्वर्ग खोलना कदों है, जो असि दूसरे नु माफी देन दा समा, रोजा दा समा साडे लिए स्वर्ग खोलन दा समा है। असी जिन्हां दा दिल मेरे करके, जो जिन्हां दे दिल विच दुख पहुंच चुका है मेरे करके, उन्हां दे लिए असी की करना, कुछ त्याग तपस्या करे, उन्हां तो माफी मांगना। माफी देना कल्ले नहीं है, वचन की कहता है, माफी मांगना भी है, माफी देना भी है। हालेलुया हालेलुया। ये ना सोचो मैं बहुत चंगा इंसान है, नहीं है बच्चियों, हर इंसान पावी यीशु ने आप आ गया, मैं पापिया नु सदन मास आया। हालेलुया हालेलुया। तुसी कहंदे उस प्राव ने जा पेड़ ने मेरे बारे गलत बोला है, मेरा दिल नु दुखाया, मैं भी बोला नहीं उस इंसान दे बारे, इदा मतलब मैं माफी देना भी है, माफी मंगना भी है, दोवे काम मैं भी करना पड़ेगा। हालेलुया हालेलुया। असि हमेशा अपनी गलती नहीं ढूंढते, दूसरे की गलती ढूंढने वाले इंसान, वचन कहता है हे हर समय दूसरे की गलती ढूंढता है, पर यीशु ने किया क्या, तू माफी देना भी है, माफी मंगना भी है। हालेलुया हालेलुया। हाथ उठा के सारे हालेलुया हालेलुया। यीशु तेरी स्तुति होवे, यीशु तेरी स्तुति होवे। हालेलुया हालेलुया। परमेश्वर का वचन है, कुछ दे ग्रंथ विच असीं पढ़ते हैं परमेश्वर ने किया क्या, परमेश्वर ने दस दिता कि द्वारा, मूसा नबी द्वारा परमेश्वर ने इसराइल लोगों ने दसिया है, तू की करना पड़ेगा, मेरे कहने के उत्ते चलना जरूरी है। कुछ दे ग्रंथ उदी 14 बाद 21 है, तो असी प्रभु का वचन पढ़ना है, वचन पढ़ो सिस्टरी। तद मूसा ने अपना हाथ सागर दे वल वधाया। हालेलुया हालेलुया। परमेश्वर ने मूसा नबी नु आख्या, तू जो मैं तेनु दसना वो तुसी कर, और कुछ नहीं है। खुदा ने आख्या तू चिंता नहीं करना, जो कल मैं तुहानु दसना तुसी करो, आज तुसी भी यही सोचना, प्रभु जो सानु दसना वो करना है। हालेलुया हालेलुया। इसलिए मूसा नबी ने की किया, अपने हाथ सागर दे वल वधाया। हाँ। तद प्रभु ने पूरे दी तेज हवा सारी रात वगाई, जिस नाल पानी दो हिस्सों विच वंडिया गया। हालेलुया हालेलुया। परमेश्वर ने दसिया हाथ अगे कर लो, पानी दे उते दो होदे करके दो हिस्सा विच हो गया, की दो हिस्सा विच हो गया है, पानी दो हिस्सा विच हो गया, इदा मतलब पता कि आज जदो असी परमेश्वर वल अपना जीवन नु बतावना, अपना जीवन खुदा वल करेगा, मेरे विचों भी पाप करन दी आदत अलग हो जाएगा, दो हिस्सा वो चौ गया, मैं पावां दी गुलामी तो बच गया, जो मैं प्रभु वल तुरना शुरू करेगा, जो मूसा ने पानी दे उत्ते की किता, समुद्र दे उत्ते अपने हाथ दिखाए, उस समा हवा आ गया है, अते दो हिस्सा भी चौ गया। इस तरह साडे विचों की होना है, दुख परेशानी अलग होना, थोड़े विच खुशी आना, साडे विचों पाप करन दी आदत अलग होना, जिदा तुसी कहंदे बार जी मैं जिन्नी कोशिश करते फिर भी गुस्सा मेरे तो दूर नहीं हुंदा है, मैं बहुत कोशिश किया, मैं इसलिए पता नहीं की हो रहा, मैनू गुस्सा बहुत है, मैं कहंदा गुस्सा तेरे तो अलग हो जाएगा कदों, जिस तरह पानी दे उत्ते हाथ बधाया, सो इस तरह मैं भी जदों परमेश्वर वल तुरन दा समा, खुदा ने मैनू भी की करना है, अपनी आत्मा नाल भरना है। हालेलुया हालेलुया। जदों खुदा वल तुरन दा समा, सिर्फ गुस्सा नहीं अलग होना है, थोड़ी सुस्ती, थोड़ी जो भी बुरी आदतां तुहाडे विचों निकल जाएगी। हालेलुया हालेलुया। यीशु तेरी स्तुति होवे, यीशु तेरी स्तुति होवे, यीशु तेरी वडियाई होवे, यीशु तेरी वडियाई होवे। इसलिए वचन की कहंदा है, रोमे दे किताब विच असी पढ़दे हां परमेश्वर दी आत्मा दी शक्ति नाल परिपूर्ण होने के लिए, रोमे दे किताब उहदे 10 पाद दी 9 वे तो
परमेश्वर का वचन सारे पढ़ो, प्रार्थना भी करे हाँ, प्रभु का नाम लेके तुरना शुरू करे हाँ, साड़ी समस्या दूर हो जाएगी। रोमियों की किताब उसकी 10:9 ये तो असि प्रभु का वचन पढ़ना। हालेलुया हालेलुया वचन पढ़ो सिस्टर जी। जेकर तुसी अपने मुंह नाल कह के मन्नो। हालेलुया हालेलुया मुंह नाल बोलना की बोलना यीशु प्रभु है, लगातार बोलना बिचू। वचन कहता है हाथ अगे बधाउणा अते तू अपने मुंह खोल के बोलो। मैं कहता किसी नु दुखी ना करो, किसी नु दुखी ना करो बचो। जो मर्जी लो बोलन दो। जो इंसान ईसाई जो क्रिश्चियन परमेश्वर विच अगे बढ़ता है वह की करता है, उदे दिल विच हमेशा प्यार है, वह शांति विच रहिंदा, उदे विच दिल विच आत्मा कम करता है, वह किसी नु दुखी नहीं करता है, किसी नु दुखी नहीं करता है। हालेलुया हालेलुया किसी ने मैनु बोलिया वह बंदा बड़ा शराब पींदा है। मैं कहता भाजी छोड़ दो, चलो मेरा मन नहीं करता है शराब पीने के लिए। की पता है कदों मेरा मन करेगा, की पता है कदों मैं शराबी बन जाएगा। देखो मेरा मन नहीं करता है शराब पीने के लिए, मेरा मन नहीं करता है पीने के लिए, तो मैनू शराब या मल कोई प्यार नहीं। क्यों? खुदा ने मैनू इस तरह का इंसान बनाया ना, वो भी इंसान चाहते शराब मैं छोड़ना छोड़ना उद तो नहीं हों, मैनू नहीं पता क्यों। ये तुसी सोचना सुन लिया। सो जदों तुसी वेखिया कोई शराबी है उदा नाम ना फूकना। संगो परमेश्वर इसलिए तुहानू एक शराबी दिखाया, तू उदे लिए दुआ करो, तेरे वांग शराब तो दूर रहने के लिए उस प्रभु नू वरदान दो प्रभु, क्योंकि शराब तो नशे तो हर तरह की बुरी आदतां दूर रहने के लिए एक वरदान का लोड़ है। यह सारे ने औखा है। हालेलुया हालेलुया मैं कदी कदी टाणी वाला अंगल नू कहिंदा है, अंगल तुहाड़े पिंड विच इस इलाके विच बहुत लो है, पर अंगल हर सवेरे पाक मास विच भज के आएगा। ठंड में मैं कई ठंड विच मैं देखिया, शायद अंदर रहने वाला नहीं आया पर ये आउंदा सी शामां नू, ये एक घंटा बैठना शामां नू धोण। मैं कहिंदा इहदे करके अंगल तुसी उठना नहीं है, घमंड नहीं होना तेरे विच, क्योंकि तेनू खुदा ने एक वरदान दिता है, तेनू एक वरदान मिल गया। ये वरदान सारे नू नहीं बचियो, मैं आप मन दिया ये वरदान हर एक नू नहीं है। सो इस भाव नू प्रभु ने एक आशीष दिता, ये दे विच गमंड विच ये अंगल बोल के तुरंत लोड़ नहीं। फादर जी देखिया नहीं इन्नी दुनिया संडे आउंदा है, मैं सवेरे आउंदा शामां नू आउंदा, ये बोलन का भी लोड़ नहीं। परमेश्वर ने तुहानू एक किस्म का वरदान दिता, क्यों? उस समा जेकर मंजे ते पए रहेगा तुहानू और तरह लगना शुरू करता है। जिनी चेर सवेरे पाक मास विच आ गया, जो मत्था टेकिया पाक शरात लिया, उन्नी चेर उन्हें चैन नहीं मिलता। मैं देखिया शामानू इस तरह इन्नी इस साल इन्नी ठंड से फिर भी कोई भी दिन नहीं छोड़ा है। हालेलुया हालेलुया अंगल दे करके मैं 7:30 बजे पाक मास विच सवेरे करना, क्यों? मैं देखिया उस प्राव नू प्रभु ने खींच रहा है और कुछ नहीं। तुसी भी सोचना, मैं इसलिए कहता है कोई तारीफ नहीं करता है किसा, मैं एक उदाहरण तुहानू दिखाया। सो मैं इदे करके मैं तुहानू नहीं कहता रोज आया करो उस प्राव नू देखो आया करो, मैं क्यों नहीं कहता? तुहानू ये जड़ी चीज तुहाडे विच नहीं आया बचो, जड़ा कमीर कमीर केड़ी पता है ना, कमीर पानी विच आएगा जा कुछ भी विच डालो फिर की करता है वो कमीर, अपने कम करता है। इसे तरह जड़ी चीज साढ़े विच नहीं आया, जिनी मर्जी तुसी देखो मैं आउना फादर जी तुसी नहीं आएगा। इसलिए आज प्रार्थना करना, यीशु मैनू भी वरदान दो रोज चर्च विच आके प्रार्थना करने के लिए, रोज मत्था टेक के जाने के लिए। तुसी देखो इस गेट का मोर काफी लोगों ने मैं देखा अपना लोग नंगदे रहते पर अंदर वड़ने के लिए उन्हें वरदान नहीं मिल चुका है। 10 मिनट आके प्रार्थना करना। इन्हू कहता वचन कहता है था रोमे दे कि दाव चो असं पढ़ते हैं, यीशु प्रभु यीशु ने किया क्या? तू अपने मुंह नाल कही के मनो कि यीशु प्रभु है। हालेलुया हालेलुया अपने मुंह नाल कही के मनना है, की मनना है? यीशु प्रभु है, बोलना पड़ेगा। इस सिंबले
मैं क्रिश्चियन बोल के कोई फायदा नहीं, वचन साफ साफ कहते तू अपने मुंह नाल कह के मनो यीशु प्रभु गन बोल के तुरो यीशु प्रभु गन यीशु प्रभु गन अपने मन में बोलो अते आगे की लिखिया अपना मन में विश्वास करो कि परमेश्वर ने खुदा बाप ने यीशु नु मुर्दिया में जीवंदा कीता हालेलुया हालेलुया थान तुसी मुक्ति पावे कितो मुक्ति जो बीमारी तो परेशान लोग कहंदा फार जी मेरे लिए दुआ करो मैं ठीक नहीं हो गया मैं कहंदा तेनु मुक्ति मिलने के लिए तेरे विचों दुष्ट आत्मा उस समाज निकल जाना है तुसी बोलना यीशु प्रभु है नाल यीशु ते विश्वास रखना तू जिंदा परमेश्वर है ये याद रखना तुसी बोलना पड़ेगा फादर बोलंदे करके फादर नु शक्ति मिलना तुसी बोलना यीशु प्रभु है बोल के तुरना वचन कहंदा है सिर्फ बोलना कल्ले नहीं तुसी अपनी जिंदगी विच दिखावना हर संडे चर्च आके अते अपने घर विच दुआ करके दिखावना नाल अपना जीवन नु बदल के लोगां नु दिखावना मेरी जिंदगी बदल गई वचन की कहंदा है तुहाडे कम देख के लोग दसना ये प्रभु नु मनन वाला है ये ईसाई है हालेलुया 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 यीशु तेरी स्तुति होवे यीशु तेरी स्तुति होवे तुड़ाइए सारे हालेलुया हालेलुया असि एक वचन गाऊंगा पवित्र आत्मा तो वचन गा के से प्रभु तुड़ी आई करना इसलिए आज तो बोलो परमेश्वर आज मेरे उते दया कर मेनु आशीष दो सारे खड़े जाइए हालेलुया जिन्हें भी बैठे हैं सारे खड़े जाइए हालेलुया हाथ उड़ा के ए प्रभु जी अपनी आग नाल मेनु पर दो आग दे रोज पवित्र आत्मा आने दो अते मेरे विचों दुष्ट आत्मा दूर होने दो मेरे विचों बीमारी दूर होने दो हालेलुया याद रखना प्रार्थना करना परमेश्वर की आत्मा साढ़े उत्ते कम करना है खुदा दी आत्मा हरेक दे उत्ते कम करना हालेलुया हाथ उड़ाइए सारे हालेलुया सारे हाथ उड़ा के हालेलुया वचन दे मुताबिक खुदा तुम वरदान मंगो यीशु प्रभु है बोलेगा तुम्हारी बीमारी दूर होना यीशु प्रभु है अते यीशु ते विश्वास करेगा आज तुसी गवाही देंगे इसलिए पूरा जोश नाल बोलना यीशु दी वडियाई करना भजन गा के प्रभु दी वडियाई करना हालेलुया सारी उची बोलो हालेलुया थाली उजाइए थाली बजा के हाथ उड़ाइए
ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਤੂੰ ਦਾ ਬੰਦਿਆ ਹਾਲੂ ਜਾਗੇ ਸ਼ੁਰੂ ਜਾ ਕੇ ਹਾਲੇਲੂਯਾ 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 ਹੀ ਸੋ ਜੀਵ ਜੀਵ ਜੀ ਯੇਸ਼ੁ ਦਾ ਨਾਮ ਦੇ ਹੰਦ ਸਾਰੇ ਜੀਵ ਦਾ ਨਿਦੋ ਭੁੱਖਾ ਜਵਾਨ ਦੇ ਖਾਲ ਦੇ ਯੇਸ਼ੁ ਜੀਵੋ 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 ਯੇਸ਼ੁ ਦਾ ਨਾਮ ਦੇ ਹੰਦ ਆਤਮਾ ਦੀ ਸ਼ਕਤੀ ਆ ਨਿਦੋ ਯੇਸ਼ੁ ਜੀਵੋ ਜੀਵ ਜੀਵ ਜੀ ਯੇਸ਼ੁ ਦਾ ਨਾਮ ਦੇ ਹੰਦ ਸਮਾਂ ਦੇ ਗਰੇ ਜੀਵੋ ਜੀਵੋ ਯੇਸ਼ੁ ਹੀਲ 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 ਯੇਸ਼ੁ ਦਾ ਨਾਮ ਦੇ ਹੰਦ ਜੀਵ ਜਾਨ ਦੋ ਭੁੱਖਾ ਜਵਾਨ ਨਿਗਲ ਜਾਨ ਦੋ ਯੇਸ਼ੁ ਹਲੇਲੂਯਾ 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 ਹੋ ਯੇਸ਼ੁ ਜੀਸਾ ਜੀਸਾ ਹੀਲੋ ਹੀਲ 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 ਯੇਸ਼ੁ ਸ਼ਕਤੀ ਕਾਲ ਦੋ ਸ਼ਕਤੀ ਕਾਲ ਦੋ ਯੇਸ਼ੁ ਚੂਲੋ ਚੂਲੋ ਯੇਸ਼ੁ ਦਿਆ ਕਰੋ ਸ਼ਕਤੀ ਕਾਲ ਦੋ ਯੇਸ਼ੁ ਦਿਆ ਦੀਜੀਏ ਦਿਆ ਦੀਜੀਏ ਸਾਰੇ ਉੱਚੀ ਬੋਲੋ ਉੱਚੀ ਬੋਲੋ ਯੇਸ਼ੁ ਹੀਲ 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 ਚੰਦ ਮਾਈਟੀ ਥਾ ਨਿਮੋ ਈਵਲ ਸਪਿਰਿਟ ਯੇਸ਼ੁ ਦਾ ਨਾਮ ਤੇ ਦੁੱਖ ਆਤਮਾ ਨਿਕਲ ਜਾਣੇ ਦੋ ਬਿਮਾਰੇ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ ਨਿਕਲ ਜਾਣੇ ਦੋ ਯੇਸ਼ੁ ਹੀਲ ਹੀਲੋ ਯੇਸ਼ੁ ਦਾ ਨਾਮ ਤੇ ਰਸੋਈ ਨਿਕਲ ਜਾਣੇ ਦੋ ਯੇਸ਼ੁ ਦਾ ਨਾਮ ਤੇ ਯਕਮ ਸੁੱਕ ਜਾਣੇ ਦੋ ਇਸੇ ਸਮਾਂ ਇੱਕ ਦਮ ਸੁੱਕ ਜਾਣੇ ਦੋ ਯੇਸ਼ੁ ਧਿਆਨ ਸੇ ਦੂਰ ਹੋਣੇ ਦੋ ਦੂਰ ਹੋਣੇ ਦੋ ਯੇਸ਼ੁ ਹੀਲ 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 ਹਲੇਲੂਯਾ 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 ਯੇਸ਼ੁ ਯੇਸ਼ੁ ਹਲੇਲੂਯਾ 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 ਯੇਸ਼ੁ ਦਾ ਨਾਮ ਤੇ ਯੇਸ਼ੁ ਦਾ ਨਾਮ ਤੇ ਯੇਸ਼ੁ Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jesus, heal, heal, heal. Yes, God, answer. Yes, Jesus. Hallelujah, hallelujah. Jesus, yes. Oh, Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit. Yes, from the truth of God. Jesus, heal, heal, Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. ਹੀਲ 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 ਸਾਰੇ ਉੱਚੀ ਖੁਦਾ ਦੀ ਵਡਿਆਈ ਕਰਦੇ ਰਹੋ ਪਰਮੇਸ਼ੁਰ ਦਾ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰੋ ਯੇਸ਼ੂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਛੂ ਰਹੇ ਯੇਸ਼ੂ ਆਸ਼ੀਸ਼ ਦੇ ਰਹੇ ਯੇਸ਼ੂ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਕਮਜ਼ੋਰੀਆਂ ਨੂੰ ਦੂਰ ਕਰ ਰਹੇ ਯੇਸ਼ੂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸ਼ਾਂਤੀ ਨਾਲ ਭਰਪੂਰ ਕਰ ਰਹੇ ਯੇਸ਼ੂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਚੰਗਾਈ ਦੇ ਰਹੇ ਤੁਹਾਡੇ ਰਸੋਲੀ ਦੂਰ ਹੋ ਰਹੇ ਜ਼ਖਮ ਸੁੱਕ ਰਹੇ ਜੋ ਤੁਹਾਡੀ ਐਲਰਜੀ ਦੂਰ ਹੋ ਰਹੇ ਸਰੀਰ ਦੀ ਕਮਜ਼ੋਰੀ ਦੂਰ ਹੋ ਰਹੇ ਕਮਰ ਦਰਦ ਦੂਰ ਹੋ ਰਹੇ ਰੀੜ ਦੀ ਹੱਡੀ ਦੀ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ ਦੂਰ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਸਾਰੀਆਂ ਸਮੱਸਿਆ ਦੂਰ ਹੋ ਰਹੀਆਂ ਸਿਰ ਦਰਦ ਦੂਰ ਹੋ ਰਹੇ ਪੇਟ ਵਿੱਚ ਜੋ ਤਕਲੀਫ ਹੈ ਦੂਰ ਹੋ ਰਹੇ ਯੇਸ਼ੂ ਦਿਆ ਕਰੋ ਬੋਲੋ ਯੇਸ਼ੂ ਦਿਆ ਕਰੋ ਪੱਥਰੀ ਗਏ ਬੋਣੇ ਦੋ ਘਰ ਵਿੱਚ ਆਸ਼ੀਸ਼ ਆਣੇ ਦੋ ਵੀਸਾਂ ਦਾ ਵਰਦਾਨ ਮਿਲਣੇ ਦੋ ਯੇਸ਼ੂ ਦਿਆ ਕਰੋ ਨੌਕਰੀ ਦਾ ਵਰਦਾਨ ਘਰ ਦਾ ਵਰਦਾਨ ਯੇਸ਼ੂ ਛਾਤੀ ਗੱਲ ਦੋ ਜੀਸਸ ਹਾਲੇਲੂਯਾ ਹਾਲੇਲੂਯਾ ਸੱਜੇ ਹੱਥ ਸਿਰ ਤੇ ਰਿਕ ਲਓ ਖੱਬੇ ਹੱਥ ਸ਼ਾਂਤੀ ਤੇ ਰਿਕ ਲਓ ਸੱਜੇ ਹੱਥ ਆਪਣੇ ਸਿਰ ਤੇ ਰਿਕ ਲਓ ਸੱਜੇ ਹੱਥ ਸਿਰ ਤੇ ਖੱਬੇ ਹੱਥ ਸ਼ਾਂਤੀ ਤੇ ਰਿਕ ਲਓ ਉੱਚੀ ਬੋਲੋ ਹਲੇਲੂਯਾ ਹਲੇਲੂਯਾ ਹੇ ਪ੍ਰਭੂ ਯੇਸ਼ੂ ਹੇ ਪ੍ਰਭੂ ਯੇਸ਼ੂ ਪਵਿੱਤਰ ਆਤਮਾ ਨਾਲ ਪਵਿੱਤਰ ਆਤਮਾ ਨਾਲ ਅੱਜ ਮੈਨੂੰ ਛੂ ਲੋ ਅੱਜ ਮੈਨੂੰ ਛੂ ਲੋ ਹੇ ਪ੍ਰਭੂ ਯੇਸ਼ੂ ਹੇ ਪ੍ਰਭੂ ਯੇਸ਼ੂ ਮੇਰੇ ਉੱਤੇ ਮੇਰੇ ਉੱਤੇ ਪਵਿੱਤਰ ਆਤਮਾ ਦੀ ਸ਼ਕਤੀ ਕੱਲ ਦੋ ਪਵਿੱਤਰ ਆਤਮਾ ਦੀ ਸ਼ਕਤੀ ਕੱਲ ਦੋ ਸਾਰੇ ਆਪਣੀ ਅੱਖਾਂ ਨੂੰ ਬੰਦ ਕਰਕੇ ਹਲੇਲੂਯਾ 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 ਸਾਰੇ ਆਪਣੀਆਂ ਅੱਖਾਂ ਨੂੰ ਬੰਦ ਕਰੋ ਸੱਜੇ ਹੱਥ ਹੱਥ ਸਿਰ ਤੇ ਰਿਕ ਲੋ ਖੱਬੇ ਹੱਥ ਛਾਤੀ ਤੇ ਹਲੇਲੂਯਾ ਯੇਸ਼ੂ ਤੇਰੀ ਸਤੁਤੀ ਹੋਵੇ ਯੇਸ਼ੂ ਤੇਰੀ ਵਡਿਆਈ ਹਲੇਲੂਯਾ ਹੇ ਪ੍ਰਭੂ ਯੇਸ਼ੂ ਹੇ ਪ੍ਰਭੂ ਯੇਸ਼ੂ ਪਵਿੱਤਰ ਆਤਮਾ ਨਾਲ ਮੈਨੂੰ ਭਰ ਦੋ ਹੇ ਪ੍ਰਭੂ ਯੇਸ਼ੂ ਹੇ ਪ੍ਰਭੂ ਯੇਸ਼ੂ ਸਵਰਗ ਖੋਲ ਗਏ ਆਪਣੀ ਛਾਤੀ ਕੱਲ ਗਏ ਮੈਨੂੰ ਨਵਾਂ ਜੀਵਨ ਪ੍ਰਦਾਨ ਕਰ ਮੈਨੂੰ ਨਵੀਂ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਪ੍ਰਦਾਨ ਕਰ ਹੇ ਪ੍ਰਭੂ ਯੇਸ਼ੂ ਅੱਜ ਮੇਰੇ ਵਿੱਚੋਂ ਦੁਸ਼ਟ ਆਤਮਾ ਨੂੰ ਦੂਰ ਕਰ
दूर कर, दुष्ट आत्मा नु दूर कर, दुष्ट आत्मा नु दूर कर। हालेलुया हालेलुया। हे प्रभु यीशु, हे प्रभु यीशु, मैं आप अपने सिर पे हाथ रखे थोड़ी शक्ति मांगदे हां, थोड़ी शक्ति मांगदे हां। हालेलुया हालेलुया। हे प्रभु यीशु, हे प्रभु यीशु, आज मैनु छू के चंगा कर, आज मैनु छू के चंगा कर। हालेलुया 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 हालेलुया। ऊंची बोलो हालेलुया हालेलुया। हे पवित्र आत्मा सारे जी बोलो हालेलुया। हाथ उठाइए, थालियां बजा के, थालियां बजा के। दुष्ट आत्मा बीमारी निकल जाने, सारे थाली उठाइए, थालियां बजा के। जीसो हालेलुया हालेलुया। थाली उठा के हे जीसो, यीशु को पुकारो, यीशु मेरा मुक्ति दादा, यीशु मेरा मुक्ति दादा, यीशु मेरे चंगाई दे मारा, यीशु मेरे शांति दे मारा। जीसो हील हील हील, यीशु शक्ति गल दो, शक्ति गल दो। हालेलुया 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 हालेलुया। सारे ऊंची बोलो हालेलुया हालेलुया। सारे ऊंची बोलो, हाथ उड़ाइए, थालियां बजाइए। जीसो हालेलुया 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 हालेलुया। यीशु की बड़ाई करो, यीशु की महिमा। हालेलुया हालेलुया हालेलुया। जीसो ही ही ही, यीशु दया करो, दया करो। छू लो सारियां नु, ब्लेस ब्लेस हो मेरे, ब्लेस द लॉर्ड, ब्लेस द लॉर्ड, ब्लेस द लॉर्ड, ब्लेस दिस एरिया, ब्लेस यीशु मसीह, ब्लेस द लॉर्ड, ब्लेस ऑल द सिस्टर्स, ब्लेस ऑल द कैंडिडेट, ब्लेस न्यू कमर, ब्लेस दिस इंस्ट्रूमेंट, ब्लेस इलेक्ट्रिसिटी, ब्लेस आवर एवरीथिंग, ब्लेस ऑल द कैटेगरीज, ब्लेस ऑल द पीपल हु आर हियर, ब्लेस द लॉर्ड, हील हील हील, यीशु यीशु। हालेलुया हालेलुया। सारे ऊंची बोलो, ऊंची बोलो, दूर आई करो। जीसो हालेलुया हालेलुया हालेलुया। सारे ऊंची बोलो, सारे हाथ जोड़ दो, अपनी कान बंद करके। यीशु मसीह पौन दी मादा मरियम दा नोवेना पढ़न दो। पहले जड़ा भजन तुसी सारी मिलके भजन साढ़े नाल मिलके तुसी भजन गाना है। बाप ते बेटे ते रूह बाप ते नाम ते आमीन। बंद करके हाथ जोड़ के पूरा विश्वास कर। Yes, Sudima.
बेटी तेरे उबाते नाम ते आमीन यीशु मसीह बांदी मामरींदा नवेना हे प्रभु यीशु जीवन तो सी वायदा कीता सी कि यीशु मसीह बांदी मामरींदी सिफारिश मंगन द्वारा साडी इस प्रार्थना नु कबूल करोगे हे प्रभु यीशु तुहाडे नाम ते तुहाडे स्वर्गीय पिता करो मैं मंगदी हां मैं लबदी हां अति मैं खटखटाउंदी हां कि अज जो भी मकसद तुहाडे दिल दी अलोड़ा नु यीशु मसीह पौंदी माता मरियम द्वारा यीशु दे चरणां विच रखो मैं तुहाडे चरणां विच लेके आए हां उस मकसद नु पूरा होण लई हे प्रभु यीशु जिस तरह तुसी कहा सी आकाश से धरती डल सकते हन पर मेरे शब्द कदी नहीं डलनगे हे प्रभु यीशु जिस तरह तुसी काना पिंड विच व्याह दे वेले मां मरियम दी सिफारिश द्वारा पानी नो अंगूरी रस विच बदल दिता उसे तरह आज मेरी भी इस बेंती नो अपनी परेशानी बेंदियां यीशु मसीह पौंदी माता मरियम द्वारा यीशु दे चरणां विच रखो यीशु मसीह पौंदी मरियम दी सिफारिश द्वारा कबूल करो आमीन सलामी मरियम वचन नाल प्रीदान तेरे नाल गे द्वार तुम चनिया ले तन गे तेरी पेट दा वली सो हे हजरत मरियम खुदा दी मां सब नगरली दुआ कर मंगलवार है कल दा दिन रोजा रिके प्रार्थना करन वाले दा नाम मैं पढ़न वास्ते जा रहे सो हुण मैं मंगलवार रोजा रिके प्रार्थना करन वाले दा नाम मैं पढ़न वास्ते जा रहे आशा जलंधर बलविंदर बठाला सुमन होशियारपुर संदीप दी करवाली पूनम अमृतसर सुमित अमृतसर प्रवीण जलंधर गागला वीरपाल राजस्थान वंदना वीरपाल नंदगढ़ कुलदीप कौर पटियाला नवदीप लेसरीवाल जलंधर बबली मसूदा जलंधर हरप्रीत फिरोजपुर रासिया मंडियाल गुरदासपुर राज पत्तेकाट चुड़िया किरण शाहपुर अमृतसर जस्मीन प्लथ जलंधर पूजा अमृतसर मरियम अमृतसर निशान नाय निशान निशा संगरिया राजस्थान अंगीद जोसफ पीटर फरीदकोट आशा फरीदकोट लक्ष्मी सादिक रजविंदर फरीदकोट सोनिया संगरूर नेहा मुड़की ये सारे ध्यान नाल सुना कल तुसी रोजारी के प्रार्थना करना कल मंगलवार कल दा दिन ऑफरिंग इकट्ठे करन मासी आ रहा है पूरा विश्वास नाल ईमानदारी नाल प्रभु दे कम दिली ऑफरिंग देना है खुदा तुहानू आशीष देना है असि दिल खोल के खुदा दे कम दिली ऑफरिंग देना है यीशु मसीह पौंदले तुसी ऑफरिंग भेज सकदा है तुसी देखदे हो स्क्रीन ते हुण यीशु मसीह पौंदा जो खाता दा नाम है मसीह बॉन रिलीजियस सोसाइटी है खाता नंबर सारे कुछ स्क्रीन तो तुहानू ले सकदा है स्क्रीनशॉट नाल इस खाता दा क्यू आर कोड है तुसी स्कैन करके भी परमेश्वर दा कम दे लई ऑफरिंग भेज सकदा है खुदा तुहानू सारिआं नू ब्लेस करे आमीन